Good morning, students. I hope you all are doing well at your places. And today we'll be starting with a poem that is Rain in Summers. We all know during summer season when there is a scorching heat on our head, we people also we crave for rain, कि बारिश हो and there should be a change in the environment. So let's just begin about this beautiful poem that is Rain in Summers. The title of our chapter is Rain in Summer. Right, moving on to a brief introduction. So rain is so cut. द रेन इज सो ब्यूटिफुल. रेन इतनी ज्यादा सुंदर, इतनी एलिगेंट, इतनी प्यारी होती है दैट एवरी वन लुक्स हैप्पी. सब लोग बहुत खुश हो जाते हैं वेन इट फॉल्स आफ्टर द समर. जब समर के बाद वो होती हैं, गर्मियों के बाद होती हैं. जस्ट रीड एंड एंजॉय दिस पोएम. हाँ, ब्यूटिफुल इज द रेन. ब्यूटिफुल कितनी है रेन, कितनी ज्यादा ब्यूटिफुल है आफ्टर द डस्ट एंड हीट. जब बहुत ही ज्यादा मिट्टी उड़ चुकी है और बहुत ही गर्मी हो चुकी है. इन द ब्रॉड एंड फेयरी स्ट्रीट. फेरी स्ट्रीट मतलब ब्रॉड मीन्स बहुत चौड़ी चौड़ी सड़कों पे. ये क्या है, फेरी स्ट्रीट का मतलब क्या होता है, जो सड़कें हैं जो गंदी हुई हुई है ये रेन से क्या हो जाती है, एकदम साफ हो जाती हैं. इन द नैरो लेन, छोटी छोटी गलियों में. हाउ ब्यूटिफुल इज द रेन. ये कितनी ब्यूटिफुल तरीके से फ्लो करती है. एंड हाउ इट क्लैटर्स अलोंग द रूफ. ऊपर की जो छतें हैं उन पे जोर जोर से टपक टपक की जो आवाजें आती हैं, लाइक द ट्रैम्प ऑफ रूफ. जैसे कि क्या हो, रूफ के ऊपर कोई डांस कर रहा हो. नाउ हाउ इट गशेस एंड स्ट्रगल्स आउट. कैसे वो फटफट पानी, गशेस मतलब गलियों से ऐसे एक चैनल बना के चलती है. एंड इट स्ट्रगल्स आउट मीन्स इट स्ट्रगल आउट टू एफिकेट. एफिकेट मीन्स बाहर आने के लिए बहुत स्ट्रगल करती है. फ्रॉम द थ्रोट ऑफ द ओवरफ्लोइंग स्पाउट मीन्स कहीं कहीं पे ड्रेनेज सिस्टम भी ओवरफ्लो हो जाता है. तो इट स्ट्रगल्स टू कम आउट. अक्रॉस द विंडो पेन, बारिश के ऊपर भी बूंदे पड़ती रहती हैं. इट पोर्स एंड पोर्स, और वो वहां पे गिरती चली जाती हैं. एंड स्विफ्ट एंड वाइड. स्विफ्ट मीन्स बहुत ही ज्यादा तेजी से, वाइड मीन्स बड़ा बड़ा, राइट. विद अ मडी टाइड. और क्या होता है टाइड, मतलब कि आप देख सकते हैं कुछ लहरें हो जाती हैं, मतलब पानी बहुत तेज में होता है तो उसके अंदर मिट्टी भी साथ साथ आ जाती है. लाइक अ रिवर डाउन द गटर रोड्स. और जैसे ही वो नीचे आती है गटर में आवाजें आने लगती है क्योंकि पानी ऊपर तक भर चुका होता है. द रेन, वी वेलकम रेन. और हम रेन का बहुत ही ज्यादा स्वागत करते हैं, इस बारिश का, इस गर्मी के मौसम में. has been written by H.W. Longfellow. Right, moving on to this word basket, we'll be competing with all the word meanings. Dust, we all know it's fine, dry powder, especially tiny particles of sand. जो सैंड क्या है, ये रेत, मिट्टी के, हवा जो उसको बोलते हैं. फेरी इज ऑफ कोर्स कंसिस्टिंग ऑफ रिजेंबलिंग फायर जैसा. नैरो मीन्स ऑफ स्मॉल विड्थ इन कंपैरिजन टू लेंथ. छोटी छोटी गलियां. क्लैटर मीन्स टू मेक कंटिन्यूअस लाउड साउंड. बहुत तेज तेज आवाजें आती हैं by hitting the hard objects के ऊपर, right. Tramp means walk heavily और noisily, बहुत शोर मचाकर. Struggle means बहुत ज्यादा एफर्ट करते हैं आप बाहर आने के लिए. Spout is of course a stream of liquid flowing out, बाहर आ रहा है. I have already told you. और muddy means जो इसमें बहुत ही ज्यादा मिट्टी है, that is mix in mud, or you can say which is not bright or clear. Moving on to this time to answer, we'll be competing with all the comprehension skills. So the first is take the correct options. So the rain is very beautiful after what? After the dust and heat. That is both. बहुत ही ज्यादा सुंदर हो जाती है मिट्टी और गर्मी के बाद. रेन क्लैटर्स अलोंग द रूफ के ऊपर लाइक द ट्रैम्प ऑफ, जैसे कि हूफ्स, बहुत ही ज्यादा ऊपर आवाजें आ रही हूँ. द रेन ड्रॉप गशेस एंड स्ट्रगल आउट फ्रॉम द आई थिंक इट्स ओवरफ्लोइंग स्पाउट, राइट. एंड नैरो स्ट्रीट्स में दिस रेन वाटर फ्लो स्विफ्टली, बहुत ही तेजी से चलता है, राइट. मूविंग ऑन टू दिस, कंप्लीट द लाइंस ऑफ द पोएम. सो हाउ इट क्लैटर्स अलोंग दी, कैसे ये रूफ्स के ऊपर आवाजें करती हैं, राइट. एंड लाइक द डैश ऑफ हूफ्स, लाइक द ट्रैम्प ऑफ हूफ्स. एंड हाउ इट डैश एंड स्ट्रगल्स आउट, कैसे ये मुश्किल से बाहर आती है. हाउ इट गशेस and struggles out from the throat of what? That is from the throat of the overflowing spout. Moving on to this question answers. Please complete all these question answers that you own in your respective notebooks. I hope you all understood this poem. It was beautifully described that how this rain, it looks too beautiful after the dust and sand, after the heat. You people also, and of course we also, we are eagerly waiting for the rains to come so that we get a relief from this scorching heat. You people also, please do take care of your health and stay hydrated and keep smiling. Thank you.